अस्सलामुअलैकुम। कराची में बहुत गर्मी है, मतलब इसके अलावा भी और पूरे पाकिस्तान में गर्मी है। तो अल्लाह ताला से इस इंतजा है कि अल्लाह गर्मी में कमी अता फरमा। चरिंद परिंद परेशान है, बच्चे परेशान हैं। बहुत अच्छा मौसम है, जैसे शाम में बहुत अच्छा मौसम हो जाता है हमारे कराची का। ठीक है, तो आप लोग अपने जहाँ जा रहे थे वहाँ बताओ, वहाँ कितनी गर्मी है। वो देखो परिंदे। तो ये भाई मगरिब के टाइम हो गया, आप भी नमाज़ पढ़ें, हम भी नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं। नमाज ही ज़िंदगी है, नमाज सब कुछ है। अल्लाह हाफ़िज़। माशाल्लाह बादल छाए हुए हैं, अल्लाह ताला रहमत की बारिश बरसाएगा इंशाअल्लाह।